आओ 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 हाँ आओ बेटे आओ हाँ हाँ दूसरा हाथ उठाते भाई फिर बेचते कबूतर। हाँ कबूतर क्या भाई सीट पट्टी पे। अब वापसी पलटेगा, सैदी ने अभी उठाए होंगे तो लड़के आएगा, नहीं तो वापसी जाएगा। ये आ गया कबूतर। बिल्कुल हटा। आओ आओ बेटे हाँ कोई पटास नहीं है भाई कबूतरों में बिल्कुल। बिल्कुल पट सैदी की छत पे गया, बिल्कुल सीधा, कोई पटास नहीं। ये पलटा ये पलटा गया वापसी। ये आया और ये वापसी जाएगा, वापसी जाएगा। हाँ उधर पलटा मरवा दे। फैंसी ने बोले थकी लाए नहीं तो राम राम भाई बोलू बादशाह। हाँ हाँ
कबूतर लड़ने के लिए पूरा पूरा जा रहा है, लेकिन आगे वाले जो हमारे सहती है भाई वो ताल लेते हैं। हो गई? कट गया अपनी। नहीं हुई, बच गए। ओ भाई अभी सुराजी आग बोलू किसी का। चुप रहियो। आओ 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 आओ। तैयारी करवा ले। इधर इधर इधर। वो वाले कबूतर हाँ नहीं पिछली बार वाले ऊपर से ये भी तो सारे टूट फूट के गए। अब देखिए कबूतर करते हैं भाई बंद, उसके बाद फिर भाई कल का शौक दिखाते हैं। ठीक है भाई? भाई आज कबूतर कैसा गया कमेंट में बताना, और ये बताना भाई जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है भाई? मिलते हैं अगले व्लॉग में।